हेलो प्यारे बच्चों, मैं आपका लर्न हिंदी चैनल में स्वागत करती हूँ। आज हमारी जो वीडियो है वो साउंड ऑफ ए के 4 लेटर्स वर्ड पर है। जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको 3 लेटर्स वर्ड पढ़ना सिखाया था, वो भी साउंड ऑफ ए के ही थे। ताकि मैंने पहले आपको छोटे से शुरुआत करवाई है, ताकि पहले आप छोटे साउंड सीख सके, 3 लेटर्स वर्ड वाले सीख सके, फिर आप 4 लेटर्स पे आए। तो मैंने पिछली वीडियो में 3 लेटर्स वर्ड साउंड ऑफ ए के सिखाए थे और आज मैं आपको 4 लेटर्स वर्ड वाले वर्ड सिखाऊंगी। तो शुरू करते हैं। देखिए, जो हमारा ए एन ई होता है, इस ये हमें साउंड देता है किसका? एन का। एन का। एन। एन। ए एन ई। एन। ए एन के। जो हमारा ए एन के होता है वो मेक द साउंड ऑफ एंक होता है। क्या होता है? एंक। ऐसे ही ए एम ई, इसको हम पढ़े, इसका साउंड जो हमारा निकलता है वो हमारा निकलता है एम। एम। ए वी ई। ए वी ई मेक द साउंड ऑफ एव। एव। ए एन डी। ए एन डी का जो साउंड आता है वो आता है एंड। एंड। ए जी ई का जो साउंड आता है वो आता है एज। एज। तो चलिए इनके कुछ वर्ड पढ़ लेते हैं ताकि हम इनको अच्छे से और समझ पाएं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था कि सी को हम का भी लिखते हैं और सी को हम सा भी लिखते हैं। जहाँ पर जिस तरीके की प्रोनाउंसिएशन होती है, जहाँ पर जिस तरीके का यूज़ होता है, हम उसको उस तरीके से पढ़ते हैं। तो ये भी मैं आपको अपनी आगे की वीडियो में बताऊंगी कि हम किस तरीके से पहचान करें कि यहाँ पे सा आएगा या यहाँ पे का आएगा। तो अभी हम इसमें खाली पढ़ना सीख रहे हैं, हम हिंदी इंग्लिश की रीडिंग करना सीख रहे हैं। तो इसके लिए अभी हम फिलहाल डायरेक्ट पढ़ेंगे। देखिए, सी से क्या बना? क बना। तो क एम केम। क एम केम। न एम नेम। न एम नेम। ट एम टेम। ट एम टेम। ग एम गेम। ग एम गेम। स एम सेम। स एम सेम। ड एम डेम। ड एम डेम। ऐसे ही हमारा जो है ए एन ई, एन पढ़ा जाता है। एन। ब एन बेन। ल एन लेन। क एन केन। म एन मेन। ज एन जेन। फ एन फेन। मैंने आपको जैसे पहले भी बता रखा है, बी से ब बनता है। बी से ब बनता है। एल से ल बनता है। सी से का बनता है। एम से म बनता है। जे से जा बनता है और एफ से फ बनता है। तो एक बार दोबारा से पढ़ लेते। ब एन बेन। ल एन लेन। क एन केन। म एन मेन। ज एन जेन। फ एन फेन। तो चलिए हम अपनी अगली लाइन पे आते हैं। अगली लाइन हमारी है जो वो है हमारी एंक। क्या है? एंक। ए एन के का साउंड क्या आता है? एंक। तो पहले हम ये लिख लेते हैं। आर से र बनता है। बी से ब बनता है। एस से सा बनता है। टी से ट बनता है और डी से ड बनता है और बी एन से ब्ल बनता है। ब्ल। तो र एंक रैंक। र एंक रैंक। ब एंक बैंक। स एंक सैंक। ट एंक टैंक। ड एंक डैंक और ब्ल एंक ब्लैंक। ब्ल एंक ब्लैंक। ब्ल एंक ब्लैंक। तो आपने देखा कि मैंने आपको ये भी पढ़वा दिया। अब हम अपनी अगली पे आते हैं। अगली इसमें हम देखिए पढ़ेंगे। अब आता है हमारा एव।
क्या आता है हमारा? एव। तो पहले हम ये लिख लेते हैं, जी से हमारा ग बनता है, एस से हमारा स बनता है, डी से हमारा ड बनता है, डब्ल्यू से हमारा व बनता है, सी से हमारा क बनता है और बी से हमारा ब बनता है। तो पढ़ते हैं, ग एव गेव, ग एव गेव, स एव सेव, स एव सेव, ड एव डेव, ड एव डेव, व एव वेव, व एव वेव, क एव केव, क एव केव और ब एव बेव। तो आपने देखा हमने ये लाइन भी कितनी आसानी से पढ़ ली। अगर हमें थोड़ी सी जानकारी हो तो हमारे लिए इंग्लिश पढ़ना बहुत ज़्यादा इजी है। तो आप भी अगर चाहते हैं इस तरीके से इंग्लिश सीखना और बहुत ही आसानी से पढ़ना और लिखना सीखना, तो आप भी इस तरीके से करिए, इस तरीके से लिखिए और इनको इस तरीके से पढ़िए, तो आप भी बहुत जल्दी सीख जाएंगे। तो अगले वर्ड पे आते हैं हम। अगले वर्ड में देखिए, अब आता है हमारा AND, एंड। तो ब एंड बैंड। तो बी से हम पहले ये लिख लेते हैं, बी से हमारा ब बनता है, एस से हमारा सा बनता है, एच से हमारा ह बनता है, आर से हमारा र बनता है, एल से हमारा ल बनता है और डब्ल्यू से हमारा व बनता है। तो मैंने ये सब चीज़ें लिख दी हैं। तो ब एंड बैंड, ब एंड बैंड, स एंड सैंड, स एंड सैंड, ह एंड हैंड, ह एंड हैंड, र एंड रैंड, ल एंड लैंड, WAND वैंड। W से क्या बना? व बना, तो व एंड वैंड। AGE जो हमारा है वो एज पढ़ते हैं हम, एज। तो पहले हम ये लिख लेते हैं, सी से हमारा का बना, आर से हमारा र बना, पी से हमारा प बना, डब्ल्यू से हमारा व बना, बी से हमारा ब बना और एस से हमारा सा बना। ठीक है। तो क एज केज, क एज केज, र एज रेज, र एज रेज, प एज पेज, प एज पेज, व एज वेज, ब एज बेज, स एज सेज। तो आपने देखा कितनी आसानी से हमने ये लाइन भी पढ़ ली। अब हमारी अगली लाइन पे आते हैं हम। ये हमारा होता है एयर। क्या होता है? ARE को हम क्या पढ़ते हैं? एयर। तो पहले सी से हमारा क्या बना? क बना, एम से हमारा म बना, डी से हमारा ड बना, एफ से हमारा फ बना, एच से हमारा ह बना और आर से हमारा र बना। तो सी एयर केयर, सी एयर केयर, एम एयर मेयर, एम एयर मेयर, डी एयर डेयर, एफ एयर फेयर, एच एयर हेयर, RARE रेयर। तो क्या पढ़ा? केयर, मेयर, डेयर, फेयर, हेयर और रेयर। तो देखिए मैंने नीचे आपको मैंने इस वीडियो में ये बहुत अच्छे से पढ़ना और लिखना सिखा दिया कि आपको साउंड ऑफ ए के 4 लेटेस्ट वर्ड हमने इस वीडियो में पढ़े हैं। तो आप भी इनकी अपनी कॉपी में लिख के प्रैक्टिस कीजिए। इनको प्रोनाउंसिएशन इनका क्या है वो देखिए और इनको बार बार बोलिए ताकि आप इनको अच्छे से लिख पाएँ और अच्छे से बोल पाएँ। जब आप ये बेसिक चीज़ें सीख जाएंगे तो आप बुक रीडिंग भी बहुत आसानी से सीख जाएंगे, इंग्लिश लिखना पढ़ना बोलना बहुत अच्छे से सीख जाएंगे। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल लर्न हिंदी को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि जो लोग चाहते हैं इंग्लिश पढ़ना लेकिन उन्हें टाइम नहीं मिल पाता, वो कहीं जा नहीं पाते, तो वो घर बैठे ही इंग्लिश बहुत आसानी से सीख सकते हैं। लेकिन इसके लिए जो मैंने अपनी जो पहले वीडियो बनाई हुई है आप उनको ज़रूर देखें। उसमें भी मैंने एकदम बेसिक से अल्फ़ाबेट से पढ़ाना शुरू किया है और आज मैंने साउंड ऑफ ए के 4 लेटर्स वर्ड कराए हैं। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय बच्चों।